recipes. My name is Muhammad Aliyan. Today's recipe is popcorn chicken. ये बिल्कुल इजी रेसिपी और बच्चों की फेवरेट रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 250 ग्राम चिकन, 1 लेमन, 1 टीस्पून सॉल्ट, हाफ एग, 3 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, 1 टेबलस्पून सोया सॉस, 1 टीस्पून गार्लिक पेस्ट, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर, 1.5 टेबलस्पून क्रश्ड चिली, 5 टेबलस्पून फ्लोर। अब हम सारे इंग्रेडिएंट्स को बाउल के अंदर डाल के मिक्स करेंगे। हाफ एग डाला है। अब ब्लैक पेपर 1 टीस्पून, सोया सॉस 1 टेबलस्पून, गार्लिक पेस्ट 1 टीस्पून, क्रश्ड चिली 1.5 टेबलस्पून और इसमें से थोड़ी सी चिली फ्लोर में डालेंगे। अब हम इसमें 1 टेबलस्पून फ्लोर डालेंगे और 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर डालेंगे। सॉल्ट हाफ टी स्पून। अब हम इसके अंदर लेमन जूस डालेंगे। अब हम इसे स्पैचुला की मदद से मिक्स करेंगे। अब ये मिक्स हो गया। अब हम इसे 30 मिनट्स के लिए रेस्ट देंगे। फॉर कोटिंग फ्लोर है हमारे पास 4 टेबलस्पून। अब हम इसके अंदर कॉर्नफ्लोर डालेंगे 2 टेबलस्पून। अब हम सॉल्ट डालेंगे 1 पिंच। अब हम इसके अंदर चिली डालेंगे और उसको मिक्स करेंगे। अब हम चिकन को कोट करेंगे। अब ये चिकन कोट होगी। अब हम इसको फ्राई करेंगे और अब हम इसको फ्राई करेंगे 4 to 5 मिनट्स के लिए मीडियम फ्लेम पे। अब ये फ्राई हो गए हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। पॉपकॉर्न चिकन रेडी होगी। आप इसको मायोनीज़ के साथ या केचप के साथ खा सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।